रहीम, मैं यहाँ नंगे पाँव भी चल सकती हूँ। अल्लाह की कुदरत है ये कि ना नीचे कोई कांटा और ना कुछ। हम कुछ भी करें, यहाँ रेस भी लगा सकते हैं और तो और वॉक भी कर सकते हैं। और अगर हम कुछ खाना टॉय जो भी लेके आए हो यहाँ हम खेल भी सकते हैं। और दूसरा, अगर हम पानी लेके आए हैं तो हम प्लांट्स को पानी देंगे तो अल्लाह ताला से खुश होंगे।